और आज हम बात कर रहे हैं पिपराली से। तो नाम मनीष शर्मा है और एस लिवेस का डायरेक्ट सेलर हूँ और आईडी नंबर है 88AA908। और आज हम आपसे बात करते हैं एक बेहतरीन रिजल्ट के साथ में। और रिजल्ट हमें पिपराली गांव में ऐसा रिजल्ट मिला है कि मतलब ये खुद मतलब एक चमत्कार मानते हैं कि मतलब आयुर्वेद से एक मेरे को मतलब बहुत ही अच्छा चमत्कार मिला, बहुत अच्छा मतलब जीवनदान मिला है। और 5 6 सालों से मतलब ये प्रॉब्लम थी और काफी जगह इन्होंने दिखा लिया, काफी मतलब जतन कर लिए, लाखों रुपए खर्च कर लिए, लेकिन कोई रिजल्ट नहीं मिल पा रहा था। और इसलिए मैं संस्था के इन्होंने काफी डॉक्टर यूज किए और अच्छा रिजल्ट मिला। तो आज आप सोनू जी से जानते हैं कि इनको क्या रिजल्ट मिला है और क्या क्या इन्होंने टॉनिक यूज किए। बताइए सोनू जी। मैंने इम्यूनोडॉक, एलर्जी डॉक और शिगप डॉक और पंचतुलसी यूज किए। 4 5 5 6 सालों से मेरे को प्रॉब्लम थी खांसी की, एलर्जी की। इसको लेने के बाद में अभी प्रॉब्लम मुझे नहीं। बिल्कुल। अब देखो मैं आपको थोड़ा सा क्लियरली बता दूं कि सोल्यूशन ने इम्यूनोडॉग लिया है और एनर्जी डॉग लिया है और शिबक डॉग लिया है और एडब्ल्यू संस्था की पंतुलसी। 4 से 5 मंथ के समथिंग इन्होंने टॉनिक यूज किया और आज सोनू जी का कहना है कि इनको बहुत जबरदस्त रिजल्ट मिला है। और सबसे ज्यादा धन्यवाद देना चाहता हूँ संजीव सर को कि इतने शानदार बेहतरीन टॉनिक बनाए। और मैं तो यही कहना चाहूंगा कि ये प्लेटफॉर्म हमें मिला है तो मतलब ऐसे ही मतलब लोगों की भलाई के लिए हम आगे से आगे काम करते रहें। बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू सो मच।